वालेकुम मेरा नाम समीना इमरान है आज मेरे पास ढेर सारा काम है मैंने ढेर सारी डिशेस भी बनानी है मैंने पेपर्स भी चेक करने हैं और मैंने आज आपको बताना है कि आसान तरीन तरीका कौन सा है देसी घी बनाने का और ये मैं आपको इसलिए बताना चाहती हूँ कि बच्चों को घर के बने हुए देसी घी से पराठे बना के दें रमज़ान है बच्चे कमज़ोर हो जाते हैं तो मैं आपको आसान तरीन रेसिपी सिर्फ दूंगी कि आपने सिर्फ बलाई को मेल्ट करके ऊपर चढ़ाना है और उसके अंदर चार चम्मच सिरका डाल देना है बस मीडियम आंच पे उसको पकने दे उसके अंदर कोई ज्यादा चम्मच हिलाने की भी आपको जरूरत नहीं है बीस मिनट के बाद सिर्फ चम्मच हिलाएंगे आप और थर्टी मिनट्स के बाद घी जो है वो ऊपर आ जाएगा और बलाई नीचे चली जाएगी इससे आसान तरकीब और कोई भी नहीं है आप इस तरीके से बनाएं ताकि आपके बच्चे सेहतमंद हो चलें चलते हैं चल के आज हम देसी घी बनाते हैं बसबर रहीम आज मैं आपको ना सबसे आसान तरीन तरकीब बताऊंगी देसी घी बनाने की पहले मेरी सास जो थी वो इसको बलई को मक्खन में कन्वर्ट करती थी फिर मक्खन निकाल के फिर उसका घी बनाती थी लेकिन वो बहुत ज़्यादा टाइम उसमें लग जाता था मैंने तीन तरीक़ों से घी बनाना आ, सीखा लेकिन सबसे आसान तरीका जो था वो यही था <coughs> अपने घर में ना एक देश की जो मोटे पहन वाली हो उसको सिर्फ घी बनाने के लिए या हलवा बनाने के लिए रखा करें मैंने ये एक पुरानी देच की रखी हुई है जो काफ़ी मोटी है इसको मैं इस्तेमाल करती हूँ हमेशा घी बनाने के लिए ये देखें ये डेढ़ किलो बलाई है जो मैंने शहरी के वक़्त निकाल के रख दी थी अब ये मेल्ट हो चुकी है इसे मैंने आधा कप पानी डाला है कुछ भी नहीं इसको करना मैंने ये देखें मैंने आग लगा दी है इसको और थोड़ी तेज़ आग पर ही मैं इसको बॉयल होने के लिए रख दूंगी जब ये अच्छी तरह बॉयल हो जाएगी ना और उसके बाद मैं इसके अंदर तीन चार चमचा चम्मच जो है मैं सिरका डाल दूंगी इसके अलावा इसके अंदर कुछ भी नहीं डालना और आराम से इसको फिर बॉयल होने दें आधे घंटे बाद आप देखेंगे कि आप एक दफ़ा चम्मच हिलाएँ ताकि जो है नीचे से बलाई लग ना जाए और फिर थोड़ी देर बाद आप देखेंगे घी ऊपर आना शुरू हो जाएगा और जब घी ऊपर आ जाएगा तो और बलाई नीचे चली जाएगी तो हम आग बंद कर देंगे और घी को आराम से निकाल लेंगे ये पहला स्टेप था कि जिसमें मैंने बलाई में आधा चम आधा कप पानी डाल के उसको मैंने बॉईल होने के लिए रख दिया आप देखें कि आहस्ता आस्ता ये बॉईल होना शुरू हो गई है और मैं इसको अभी बिल्कुल नहीं हिलाऊंगी जब तक इसमें फुल बॉईल नहीं आएगा मैं इसके अंदर सिरका नहीं डालूंगी आप देखें पाँच मिनट के अंदर अंदर ये बलाई बिल्कुल मेल्ट हो गई है और इसके अंदर जो है ना उबाल आना शुरू हो गया ये देख रहे हैं आप ये अब ये उबलने के करीब आ गई है सारी बलाई अब आपने ये करना है और ये स्मूथ भी हो गई अंदर से अब आपने ये करना है आपने चम्मच को रख देना है और आपने तीन या चार चमचा सिरका डाल देना है ये देखें एक दो तीन और चार चार चम्मच आपने सिरका डालना है अब देखें ये बॉयल हो रही है ना जैसे जैसे ये बॉयल होगी ना उसके बाद ये फटना शुरू हो जाएगी जब फटना शुरू हो जाएगी इसका मतलब है घी बनाने का प्रोसेस जो है वो स्टार्ट हो गया और घी बनाने के लिए आपको कोई मुशक्कत करने की जरूरत नहीं होती जब ये बॉयल होना शुरू हो जाता है जब ये फट जाता है दूध और आ आस्था घी जो ऊपर आना शुरू हो जाता है तो आप इसको छोड़ दें कुछ औरतें खाम ख़्वाह हाँ चम्मच हिलाती रहती हैं ख़ाम ख़्वाह हाँ उसको फेंटती रहती हैं इसकी कोई ज़रूरत नहीं होती आप बस 20 मिनट के बाद एक दफ़ा नीचे से चम्मच लाएँ ताकि बलाई नीचे से ना लगे और उसके बाद आप इसको पकने दें ये थर्टी टू थर्टी फाइव मिनट्स लेगी अच्छी तरह बॉयल होने में फिर घी इसका ऊपर आ जाएगा और बलाई नीचे रह जाएगी जो नीचे रह जाती है बलाई लोग उसका हलवा भी बना लेते हैं उसमें बस चीनी डाल के आपने भूनना ही होता और और कुछ नहीं करना होता और कुछ लोग जो है वो उसको फेंक देते हैं ये देखें ये दूध अब फटना शुरू हो गया आजकल शहरी में बच्चों को घर के घी के पराठे बना के दिया करें क्योंकि सारा दिन बच्चों ने पढ़ना भी है स्कूल कॉलेज भी जाना है तो इसलिए तोनाई बहुत कम हो जाती है और बच्चों के पेपर हो रहे हैं और बच्चे बहुत परेशान होते हैं जब उनको पेपर के दौरान भूख लग जाती है तो मैंने ये चीज़ आजमाई है कि बाहर से जो हम देसी घी लाते हैं ना उनमें मिलावट ज़रूर होती है वो खा के आप देखिए आपका गला सा खराब होता है आपको बलगम आना शुरू हो जाती है लेकिन जो घी आप घर में बनाएंगे ना उससे आपका कभी भी गला नहीं खराब होगा उससे आपकी आपको कभी भी बलगम नहीं होगी देखिए ये फट रहा है ये सारा दूध जो है वो अब फट गया है अब आप आराम से जाके कोई और काम कर लें और इसको मीडियम मीडियम आप में आग करनी है और इसको उबलने दें आप और आप जाके घर का कोई और काम कर लें जब आप देखें कि ये तेजी से बॉयल हो रहा है और बाहर आने की कोशिश कर रहा है तो आपने आग आस्था कर देनी है लेकिन बिल्कुल आस्था भी नहीं करनी इससे जो है कि आपका टाइम जो है ना वो ज़ाया हो जाएगा आप जो है ना बिल्कुल स्लो से थोड़ी सी ज्यादा आग रखें ताकि आपको पता चल जाए कि कितनी देर में इसने तैयार होना है और आपको यह भी पता चल जाएगा कि कहीं दूध बाहर तो नहीं आ रहा कहीं गिर तो नहीं रहा अब आप इसको छोड़ दें अब आपने इसको 20 मिनट के बाद आके देखना है लें जी पूरे 35 फाइव मिनट्स के बाद हमारा घी जो है वो बन के तैयार हो गया आप ये देख सकते हैं घी बिल्कुल रेडी है बलाई नीचे चली गई है और घी ऊपर आ गया है अब मैंने स्टेनर रख दिया है एक शीशे के डोंगे में मैं आराम से जो है ना घी इसमें स्ट्रेन कर लूंगी थोड़ा सा इसको ब्राउन होने देना है बलाई को ताकि इसके बलाई के अंदर होता है पानी अगर आप इसको थोड़ा सा ब्राउन नहीं होने देंगे तो वो पानी इसके अंदर ही रह जाएगा उस पानी को खारिज करने के लिए इसका ब्राउन होना बहुत जरूरी है कुछ लोग वैसे नहीं भी करते तो वो थोड़ा सा कच्चा कच्चा घी होता है वो उसमें थोड़ी सी हल्दी डाल देते हैं लेकिन मैं ऐसा नहीं करती मैं कोशिश यही करती हूँ कि थोड़ा सा मैं नीचे से बलाई को ब्राउन होने दूँ ताकि पानी जितना है वो इसके अंदर ड्राई हो जाए उसके बाद मैं घी निकालना शुरू करती हूँ अब मैं आराम से सारा घी निकाल लूँगी और ये एक किलो बलाई से तकरीबन मेरा आधा किलो से ज़्यादा घी बन जाएगा ये देखिए मैंने तकरीबन एक किलो बलाई से आधा किलो से ज़्यादा मैंने घी निकाल लिया है अब मैं इसको छोटे बॉक्स में डाल लूँगी आराम से और ये खालिश देसी घी होता है जो बाज़ार से आप देसी घी लेते हैं उसमें मिलावट होती है और उससे बच्चों को रेशा बहुत ज़्यादा हो जाता है आप कोशिश करें कि ये आसान रेसिपी यूज़ करें और ये घी जो है आप घर में बनाएं बहुत बहुत शुक्रिया